हिचकी आना एक नॉर्मल बात है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसका असली कारण क्या होता है? हमारे शरीर में एक मसल होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं। जब ये मसल अचानक कॉन्ट्रैक्ट यानी सिकुड़ती है तो हमारी सांस में रुकावट आती है और हिचकी की आवाज निकलती है। साइंटिस्ट मानते हैं कि हिचकी हमारे पूर्वजों से जुड़ी है। जब हम पानी में रहने वाले जीव थे तो ये पानी निगलने में मदद करता था। अगर आपको बहुत ज्यादा हिचकी आ रही है तो इसका मतलब हो सकता है कि आपका पेट बहुत भरा है या आपने बहुत जल्दी खाना खा लिया है। लंबी हिचकी किसी गंभीर हेल्थ इश्यू का संकेत हो सकती है।